Hello everyone, welcome to Farmer Ox, the way of success. In today's video lecture, we will study about the nail lacquers, its composition and ingredients used in the preparation of this product. So welcome to Farmer Ox, the way of success. So you can also use the Farmer Ox mobile application, Android application on Google Play. So you will find the various test series on our mobile application. For test series, you can contact on 901631-2020. You will also find the study materials on our mobile app. Subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of Farmer Ox. So let's start in this video lecture. So first of all, we have to understand about the nail lacquers or nail polish. So first of all, its definition. Okay, so nail polish is a lacquer that can be applied to the human fingernails or toy nails to decorate and protect the nail plates. Okay, कि इस तरह से जो fingers है उसके जो nails है, okay, nail के protection के लिए as well as for the decoration के लिए nail lacquers या फिर nail polish जो है वो use की जाती है. Next important terms to understand regarding it is a nail polish. Okay, so a distinction between the nail polish and lacquer is that nail polish exert the abrasive action. Okay, कि जो minor difference है between the nail polish and nail lacquer, तो वो क्या है? Nail polish exert the abrasive action. Okay, abrasive action होती है वो समझते हैं हम. Due to the friction, it draw the blood to numerous capillaries of the nail bed and increasing blood supply and exert stimulating effect to growth of nail. Okay, so nail polish क्या करता है? उसकी abrasive action जो है वो provide करता है increasing blood supply and stimulating the effect of growth of nail. Okay, सो नेल पॉलिश जो मेन जो यूज़ की जाती है, ओके, उसका ये भी एक बेनिफिट है कि इट इंक्रीज द ब्लड सप्लाई, ओके, एंड इंक्रीज द ग्रोथ ऑफ नेल. आफ्टर दैट एग्जांपल्स आर स्टेनिक ऑक्साइड, टाल्क, प्रेसिपिटेटेड चॉक, सिलिका, एक्सर्ट एब्रेसिव एक्शन. ये जो इंग्रेडिएंट्स ऐड किए जाते हैं कि स्टेनिक ऑक्साइड है, टाल्क, precipitated chalk, silica, etc. exert abrasive action. कि जो nail polish है उसकी जो main action है वो है abrasive action. Okay, next is its ingredients. कि जो formula है nail polish की जो common, तो इसके अंदर use होता है stannic oxide, powdered silica, butyl stearate and pigment and perfume. तो ये कंपोजिशन है नेल पॉलिश के अंदर. सो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के अंदर पूछा जाए क्वेश्चंस की विच ऑफ द फॉलोइंग इज द की इंग्रेडिएंट फॉर ए नेल पॉलिश. नेल पॉलिश के अंदर मेन की इंग्रेडिएंट कौन सा है? इट इज ए स्टेनिक ऑक्साइड. फिर सेकंड इंग्रेडिएंट जो है वो पाउडर्ड सिलिका एंड थर्ड ब्यूटाइल स्टीयरेट. सो 98% and 100% जो कंपोजिशन इस तरह से तैयार होता है ऑफ ए नेल पॉलिश एंड पिगमेंट एंड परफ्यूम आर क्वालिटी सफिशियंट. ओके, क्यूएस अमाउंट के अंदर वो ऐड किए जाते हैं. सो दिस इज अबाउट द नेल पॉलिश. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इट इज ए नेल पॉलिश वर्सेस नेल लेकर्स. सो द नेल लेकर इज ए मोर एसोसिएटेड विद द प्रोटेक्शन ऑफ नेल्स. Whereas the nail polish is a more about the making nails to look attractive. The nail lacquer is available in the specific colors and range, whereas the nail polish are present in diverse shades and colors in the market. Okay, कि जो nail lacquer preparation है वो specific colors and अलग अलग range के अंदर available है और उसका जो main काम है protection of the nail. ओके, वाइल जो नेल पॉलिश यूजली यूज किए जाती है फॉर
to making nails look attractive. Okay, so this is the minor difference between the nail lacquers and nail polish. एक और प्रिपरेशन होती है वो है कि नेल इनेमल नेल पॉलिश नेल लेकर्स एंड जेल. ओके, कि जो नेल पॉलिश की तरह ही यूज़ की जाती है. सो दीज आर द प्रिपरेशंस दैट कवर्स द नेल विथ ए वाटर एंड एयर इम्परमेबल लेयर विच नॉर्मली रिमेन्स फॉर ए डेज. कि जो नंबर ऑफ डेज के लिए आपके जो नेल है उसके ऊपर जो है वो रहते हैं एंड दे प्रोवाइड द प्रॉपर प्रोटेक्शन एंड ऑल्सो समटाइम दे इंक्रीज द ग्रोथ ऑफ ए नेल. ओके, सो दीज आर द प्रिपरेशन दैट कवर्स द नेल विथ ए वाटर एंड एयर इम्परमेबल लेयर विच नॉर्मली रिमेन्स फॉर ए डेज. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वॉट आर द मेन कैरेक्टर्स फॉर ए गुड नेल लेकर. सो इट मस्ट बी इनोक्यूअस टू द नेल एंड द स्किन, मस्ट बी ईजी एंड कन्वीनियंट टू अप्लाई. कि काफ़ी इनोक्यूअस होना चाहिए, ईजिली आप उसको यूज़ कर सकते हो. देर इज़ नो एनी टॉक्सिक इफेक्ट ऑन ए नेल एंड द स्किन, मस्ट बी ईजी एंड कन्वीनियंट टू अप्लाई. आफ्टर दैट प्रोडक्ट शुड बी स्टेबल ऑन स्टोरेज. कि आपकी जो भी प्रोडक्ट है नेल पॉलिश या फिर नेल लेकर प्रिपरेशन से, तो इट मस्ट बी स्टेबल. कि लॉन्ग टाइम से आप उसको स्टेबल रख सकते हो ऑन ए स्टोरेज. एंड लास्ट, द प्रोडक्ट शुड बी प्रोड्यूस ए गुड एंड सेटिस्फैक्टरी फिल्म. कि जो मेन उसका पर्पस है कि जो नेल है उसके ऊपर फिल्म प्रोड्यूस होना जरूरी है. ओके, नेल पॉलिश जो यूज़ की जाती है या फिर नेल लेकर प्रिपरेशन है, तो लास्ट में नेल ऊपर उसकी गुड एज वेल एज सेटिस्फैक्टरी फिल्म जो है वो तैयार होना जरूरी है. सो दीज आर द मेन कैरेक्टरिस्टिक्स विच मस्ट बी प्रेजेंट इन ए नेल लेकर प्रिपरेशन. सो नेल लेकर प्रिपरेशन कंपोजिशन, नेल पॉलिश कंसिस्ट ऑफ ए फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर डिजोल्व इन ए वॉलेटाइल ऑर्गेनिक सॉल्वेंट. नाइट्रोसेल्युलोज दैट इज डिजोल्व इन ए ब्यूटाइल एसिटेट और इथाइल एसिटेट इज ए कॉमन. Adhesive polymers ensure that the nitrocellulose adheres to the nail's surface. Okay, कि film forming polymer जो है उसको organic solvents के अंदर dissolve किया जाता है और वो organic solvent होना चाहिए volatile. Nitrocellulose that dissolve in a butyl acetate or ethyl acetate is a common. Then adhesive polymers ensure that the nitrocellulose adhere to the nail's surface. कि जो नेल की सरफेस है उसके ऊपर नाइट्रोसेल्युलोज जो फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर है वो अच्छे से अधेयर होना जरूरी है. और जो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है वो तो वॉलेटाइल है, तो वो वहाँ से इवापोरेट हो जाएगा और जो आपका फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर है उसकी अच्छी सी एक फिल्म जो है वो तैयार होगी ऑन ए नेल. सो दीज आर द मेन कंपोजिशन. सो वॉट आर द इंग्रेडियंट्स विच आर यूज. सो फर्स्ट की इंग्रेडियंट, इट इज ए फिल्म फॉर्मर. सेकेंड इज ए रेजिन. थर्ड इज सॉल्वेंट्स, प्लास्टिसाइजर्स, पीएलसेंट्स मटेरियल एंड कलर्स एंड परफ्यूम. तो ये जो है मेन की इंग्रेडियंट के फिल्म फॉर्मर खास ऐड करना जरूरी है, रेजिन्स, सॉल्वेंट्स, प्लास्टिसाइजर, पीएलसेंट मटेरियल, कलर्स एंड परफ्यूम. सो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सिंपल नेल लेकर फॉर्मूला कि जिसके अंदर आप यूज़ करोगे नाइट्रोसेल्युलोज एज अ फिल्म फॉर्मर, फिर आप रेजिन मटेरियल को यूज़ करते हो, प्लास्टिसाइजर्स, सॉल्वेंट, कलर एंड यू ऐड द परफ्यूम. सो कलर एंड परफ्यूम काफ़ी माइनर अमाउंट के अंदर ऐड किए जाते हैं इन ए क्यूबीएस क्वालिटी सफिशियंट. सो दिस इज़ अ सिंपल नेल लेकर फार्मूला. इसके अलावा जो नेल लेकर प्रिपरेशंस के अंदर अलग अलग जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं लाइक ऑनिचोमाइकोसिस, कि जिसके ट्रीटमेंट के अंदर हम एंटी फंगल नेल लेकर प्रिपरेशन भी बना सकते हैं बाय यूजिंग द ड्रग लाइक मीकोनाजोल. ओके, सिर्फ एक्स्ट्रा में ड्रग ही ऐड की जाती है वो प्रिपरेशन के अंदर, बाकी जो नाइट्रोसेल्युलोज है, इथाइल सेल्युलोज,
सैलिसिलिक एसिड, थायोग्लाइकोलिक एसिड, यूरिया, प्रोपिलीन ग्लाइकोल एंड इथेनॉल. ओके, सो जो बाकी के नॉर्मल कंपोजिशन है वो रहेंगे सेम, जस्ट यू विल ऐड द एंटी फंगल ड्रग इन दिस टाइप ऑफ एंटी फंगल नेल लेकर प्रिपरेशंस. ओके, कि जो कई बार फंगल इन्फेक्शंस होते हैं रिलेटेड टू द नेल एंड इट्स स्किन, तो उसके लिए हम इस तरह से एंटी फंगल नेल लेकर प्रिपरेशंस जो है वो यूज करते हैं बाय यूजिंग ड्रग्स लाइक ए मिकोनाजोल नाइट्रेट. सो लेट्स चेक इन डिटेल अबाउट ईच एंड एवरी इंग्रेडियंट इन दिस प्रिपरेशन. सो फर्स्ट की इंग्रेडियंट, इट इज ए फिल्म फॉर्मर फॉर ए नेल लेकर. सो वॉट इज द मेन फंक्शन ऑफ फिल्म फॉर्मर? सो फिल्म फॉर्मर्स आर द केमिकल दैट फॉर्म द स्मूथ सरफेस ऑन द कोट ऑफ ए नेल पॉलिश. ओके, कि जो मेन सबसे ऊपर जो स्मूथ सरफेस या फिर कोट तैयार होना जरूरी है, ओके, वो क्या कौन करता है? तो फिल्म फॉर्मर्स. द कॉमनली यूज फिल्म फॉर्मर इट इज ए नाइट्रो सेल्यूलोज. नाइट्रो सेल्यूलोज जो है वो वाइडली यूज होता है एज अ फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर इन ए नेल लेकर प्रिपरेशन. अदर आर सेल्यूलोज नाइट्रेट, सेल्यूलोज एसिटेट, सेल्यूलोज एसिटोब्यूटाइरेट एंड इथाइल सेल्यूलोज. सो ये आपको दूसरे भी की इंग्रेडिएंट्स जो है वो याद रखने हैं कि जो यूज होते हैं एज अ फिल्म फॉर्मर इन ए नेल लेकर प्रिपरेशन. आफ्टर दैट रेजिन्स फॉर नेल लेकर. ओके, कि जो रेजिन मटेरियल यूज होते हैं कि उनका मेन काम क्या है? गिव द फिल्म मोर बॉडी ग्लोस डेप्थ अधेशन टू द प्रिपरेशन. कि जो फिल्म फॉर्मिंग आपका पॉलीमर है, ओके, तो गिव फिल्म मोर बॉडी ग्लोस, कि जो ग्लोसी उसका लुक तैयार होता है, डेप्थ अच्छी बनती है एंड अधेशन टू द प्रिपरेशन, कि जो आपकी फिल्म है अच्छे से अधेर होगी विद द सरफेस ऑफ ए नेल. तो उसके लिए इम्पोर्टेंट है रेजिनस मटेरियल को ऐड करना, कि जिसके अंदर यूज होते हैं लाइक गम डैमर, बेंजोइक एसिड, गम कॉपाल, सेलेक, की जो नेचुरल रेजिनस मटेरियल है. उसके अलावा जो सिंथेटिक के अंदर हम यूज करते हैं सल्फोनेमाइड, फॉर्मल्डिहाइड रेजिन्स. ओके, सल्फोनेमाइड एंड फॉर्मल्डिहाइड रेजिन्स. सो रेजिनस मटेरियल फॉर ए नेल लेकर. उसके बाद सॉल्वेंट्स, सॉल्वेंट फॉर नेल लेकर. सो मिक्सिंग ऑफ सॉल्वेंट इज प्रिफर्ड. ओके, कि सॉल्वेंट का हम मिक्सचर यूज करते हैं, उसका रीजन क्या है? कि मिक्सिंग ऑफ मिडल बॉइलिंग पॉइंट सॉल्वेंट्स लाइक अल्कोहल, एसिटेट्स एंड एरोमेटिक सॉल्वेंट्स, सो रेट ऑफ इवापोरेशन कैन बी रिटार्डेड. ओके, कि जो वॉलेटाइल हम सॉल्वेंट यूज करते हैं उसकी मेन प्रॉपर्टी रहती है कि दे आर वॉलेटाइल इन नेचर, सो रेट ऑफ इवापोरेशन जो है वो डिक्रीज करना जरूरी है. उसके लिए हम क्या करते हैं कि जो मिडल बॉइलिंग पॉइंट वाले जो सॉल्वेंट है, ओके, उनको मिक्सअप करते हैं एंड वी यूज इट फॉर ए एज अ सॉल्वेंट फॉर ए नेल लेकर प्रिपेरेशन. आफ्टर दैट वेरी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, इट इज ए प्लास्टिसाइजर फॉर ए नेल लेकर. सो वॉट इज द रोल ऑफ प्लास्टिसाइजर? द प्लास्टिसाइजर मेक नेल पॉलिश मोर फ्लेक्सीबल एंड इंक्रीज द ड्यूराबिलिटी ऑफ द नेल पॉलिश. कि जो हमारी नेल पॉलिश है या फिर नेल लेकर प्रिपरेशन है उसकी ड्यूराबिलिटी इंक्रीज करता है, एज वेल इट बिकम मोर फ्लेक्सीबल बाय एडिंग द प्लास्टिसाइजर. तो प्लास्टिसाइजर कौन से है वो आपको उसके एग्जाम्पल याद रखने हैं कि प्लास्टिसाइजर्स इंक्लूड द कैम्फर एंड द कॉन्ट्रावर्सियल इंग्रेडियंट डायब्यूटाइल थैलेट. ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन कि आइडेंटिफाई और फाइंड आउट द प्लास्टिसाइजर फॉर नेल लेकर प्रिपरेशन. तो कॉन्ट्रावर्सियल इंग्रेडियंट डायब्यूटाइल थैलेट DBP, कि जो वाइडली यूज होता है एज अ प्लास्टिसाइजर इन ए नेल लेकर प्रिपरेशन. आफ्टर दैट कैस्टर ऑयल इज ऑल्सो यूज एज अ प्लास्टिसाइजर एंड एन ब्यूटाइल स्टीयरेट. सो ये खास आपको याद रखना है डायब्यूटाइल थैलेट
बाकी कैस्टर ऑयल, एन ब्यूटाइल स्टीयरेट एंड कैम्फर वो तो कॉमन है कि जो एज अ यूज होते हैं प्लास्टिसाइजर, बट मोस्ट यूज कॉन्ट्रोवर्सियल इंग्रेडिएंट इट इज़ ए डाई ब्यूटाइल थैलेट फॉर एज अ प्लास्टिसाइजर फॉर ए नेल लेकर प्रिपेरेशंस। नेक्स्ट इज पियलसंट मटेरियल, ओके, कि जो पर्ल है ऐसा आपको डेकोरेशन प्रोवाइड करते हैं कि दिस मटेरियल आर एडेड एज अ डेकोरेटिव पर्पस इन ए नेल लेकर प्रिपरेशन, कि जो अच्छे से डेकोरेशन प्रोवाइड करते हैं, कलर काफ़ी इम्प्रूव करवाते हैं, ब्राइटनेस इम्प्रूव होती है, लाइक गुएनाइन क्रिस्टल RI 1.8, माइका फ्लैक्स, TiO2, टिटेनियम डाइऑक्साइड, कि जो ओपासीफायर एजेंट है कि जो काफ़ी कलर के ब्राइटनेस वगैरह जो है वो इम्प्रूव करने में हेल्प करना, कि जिससे क्या एक तो साइनीनेस, ओके, कि जो नेल लेकर प्रिपरेशन वो अच्छे से साइनी बनती है एज वेल एज ब्राइट, और उसका जो कलर है वो काफ़ी इम्प्रूव होता है, कि कई बार क्या होता है कि डल कलर होता है, तो डल कलर की जो नेल लेकर प्रिपरेशन होगी वो काफ़ी इफेक्टिव होगी नहीं, इट मस्ट बी साइनी और हैविंग ए गुड ब्राइटर अपियरेंस, ओके, कि जिसके कारण नेल की अट्रैक्टिवनेस भी इम्प्रूव हो एज वेल एज दे लुक्स वेरी अट्रैक्टिव। दैट्स व्हाई वी यू ऐड दिस टाइप ऑफ पियलसंट मटेरियल एज अ डेकोरेटिव पर्पस इन ए नेल लेकर प्रिपरेशन। नेक्स्ट प्लेटलेट्स कोटेड विथ बिस्मथ ऑक्सी क्लोराइड आर ऑल्सो एडेड एज ए पियलसंट मटेरियल इन ए नेल लेकर्स। सो ये खास आपको एग्जाम्पल याद रखने हैं, गुएनाइन क्रिस्टल RI 1.8, माइका फ्लैक्स, TiO2 एंड बिस्मथ ऑक्सी क्लोराइड, दे आर प्लेटलेट्स कोटेड। नेल लेकर प्रिपेरेशन के बाद इम्पोर्टेंट है नेल लेकर रिमूवर्स, ओके, कि समझो कि आपने नेल लेकर से नेल वगैरह डेकोरेट किए हैं, ओके, बट आफ्टर दैट इट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट टू रिमूव दिस नेल लेकर प्रिपेरेशंस, ओके, कि समझो कि आपको कोई नई प्रिपेरेशन अप्लाई करनी है तो जो फर्स्ट आपने जो नेल पॉलिश लगाई हुई है या फिर नेल लेकर लगाया है तो वो रिमूव करना जरूरी है। सो फॉर दैट पर्पस नेल लेकर रिमूवर्स आर यूज, कि यहाँ से भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या फिर थियरी पूछी जा सकती है, इन्हें एग्जाम के राइट ए शॉर्ट नोट ऑन नेल लेकर प्रिपेरेशंस एंड नेल लेकर रिमूवर्स। सो दीज आर ऑल्सो कॉल एज अ नेल क्लींजर्स, ओके, कि उनको नेल क्लींजर्स भी कहा जाता है, विच अप्लाई टू रिमूव द नेल लेकर्स, और उसके जो की इंग्रेडिएंट वो आपको खास याद रखने हैं, फर्स्ट इज ब्यूटाइल एसीटेट, इथिलीन ग्लाइकॉल, मोनो इथाइल ईथर, प्रोपिलीन ग्लाइकॉल, रिसियोलेट एंड परफ्यूम, ओके, सो दीज आर द मेन थ्री इंग्रेडिएंट कि जो आपको याद रखने हैं विच आर यूज इन ए नेल लेकर रिमूवर, ओके। सो ये लेक्चर में से बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एज वेल एज पूरा एक थियरी क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है रिगार्डिंग द नेल पॉलिश, नेल लेकर्स एंड नेल लेकर रिमूवर्स। दीज आर ऑल्सो कॉल एज अ नेल क्लींजर्स विच इज अप्लाई टू रिमूव द नेल लेकर्स। सो थैंक यू फ्रेंड्स फॉर अटेंडिंग दिस वीडियो लेक्चर। फॉर टेस्ट सीरीज यू कैन कॉन्टेक्ट ऑन 9016312020 और डायरेक्टली डाउनलोड द ऐप फार्मरहॉक्स। सो मैसेज टू जॉइन अवर व्हाट्सएप ग्रुप, सेंड योर नेम, सिटी नेम एंड व्हाट्सएप इट टू 9426180836। सो थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, शेयर द वीडियो, सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस ऑन बेल आइकॉन।